that it contains hydrogen atom here, here hydrogen atom. It is also soluble in water. Alcohol dissolves in water. But in water, it doesn't give H plus ion. ये H plus ion नहीं देता है, and so it is not an acid. ये नहीं होगा acid. क्यों? क्योंकि ये H plus ion नहीं देता है. और अरहेनियस साहब का कहना है कि एसिड वो सब्सटेंस है जो पानी में घुलता है और घुलने के बाद एच प्लस आयन प्रोड्यूस करता है. एच प्लस आयन इज प्रोटोन. एच प्लस आयन इज प्रोटोन. हाउ इज एच प्लस फोर? व्हेन हाइड्रोजन लूजेज वन एटम इट बिकम्स एच एच प्लस. दिस इज ऑल्सो नोन एज प्रोटोन. Why do we call it proton? Because it has no electron. As we know that hydrogen mein number of electron is what? One. And proton is one. So this hydrogen becomes H plus ion when it loses one electron. And this situation, this hydrogen atom has only one proton. So H plus ion is also known as proton. In this regard, Arrhenius concept of acid may be given as an acid is a substance which produces proton in water. Proton in water means H plus ion in water. Once more, I would like to clear the fact of proton. Why is H plus ion called proton? Because it has no electron. In the atomic constitution of hydrogen, hydrogen contains one proton in nucleus, one hydrogen in the outermost shell. And the formation of H plus ion is possible when electron is lost by hydrogen atom. We know that. When the elements lose electrons, they form cation, that is positive charged ion. So hydrogen has lost one its electrons and it becomes as H plus, and H plus ion is also known as a proton. In this sense, Arrhenius concept may be defined as an acid gives a proton, produces proton when it is dissolved in water. So it is very clear that the compounds, the substance, the molecules may have hydrogen atom, may be soluble in water, but if it does not give H plus ion, it is not an acid. So for being a substance, an acid, it must liberate H plus ion or proton. Right now, Arrhenius concept के हिसाब से हम लोग इसको देखते हैं कि कैसे एसिड H plus ion देता है वाटर में. तो यहां पर हम लोग ये जानते हैं कि HCl is an acid, hydrochloric acid, and when it is dissolved in a water, it produces H plus ion and Cl minus ion. This breaks into H plus and Cl minus only in the presence of water. In the absence of water, it does not produce solid ion. So this is H plus. Right now, H2SO4 sulfuric acid plus 2H2O. So 2H plus SO4 minus, so this is H plus ion. Nitric acid HNO3 plus H2O, it produces H plus ion and nitrate ion. Similarly, hydrocyanic acid
HCN H plus H2O, H plus ion, CN minus ion, CH3COOH, that is ethanoic acid, plus H2O, H plus ion, plus acetate ion, COO minus. Here, in each and every case, we get H plus ion, H plus ion, H plus ion. These all acids produce H plus ion in presence of water. So what do we infer? We infer that acid gives its test, only in the presence of water. Only in the presence of water, it means without water, acid does not give its test. And one thing is more, H plus ion is essentially present in all the acids. दूसरा हम लोग फाइंडिंग क्या लेते हैं, एसिड गिव्स इट्स टेस्ट ओनली इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर. और दूसरा फाइंडिंग हम लोगों को क्या मिलता है, दूसरी फाइंडिंग यह होती है कि एसिड एसेंशियली प्रोड्यूसेस एच प्लस ions in water, yeah, is it essentially has H plus ion. So, दो चीजें हमें नोट करना है कि एसिड गिव्स इट्स टेस्ट वली इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर. एसिड अपनी टेस्ट तब देता है जब वाटर के प्रेजेंस में हो. टेस्ट मीन्स परख, यहाँ टेस्ट मीन्स परख. एसिड गिव्स इट्स टेस्ट ओनली इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर. एसिड की जांच हम लोग वाटर के प्रेजेंस में ही कर सकते हैं, वाटर के बिना एसिड टेस्ट नहीं देता. और दूसरा, एसिड एसेंशियली प्रोड्यूसेस एच प्लस आयंस इन वाटर. तो RNS कंसेप्ट टेल्स that an acid is a substance which produces H plus ion in water. That is, acid is a substance, which produces H plus ions in water, and it gives its taste only in the presence of water, and it essentially produces H plus ions in water. So, RNS concept से हमें तीन फैक्ट का पता लगता है कि एसिड पानी में घुलकर H प्लस आयन देता है, बिना पानी के एसिड अपनी टेस्ट नहीं देता, और एसिड एसेंशियली H प्लस आयन से कंटेन करता है. तो हम लोग इसको टेस्ट करें कि एसिड गिव्स इट टेस्ट ओनली इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर. एसिड गिव्स इट टेस्ट ओनली इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर. तो एक हम एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं कि जैसे हम लोग HCl गैस कब होता है और HCl एसिड कब हो जाता है. जैसे यहाँ पर एक एक्टिविटी हम लोग परफॉर्म करें, लेबोरेटरी में हम एसिड HCl बनाते हैं या HCl गैस, तो हम लोग H2S कौन की का रिएक्शन कराते हैं, NaCl प्लस I2SO4 सल्फ्यूरिक एसिड का अंक. तो यहाँ पर क्या हो जाता है, 2NaCl अगर ले लें तो Na2SO4 ये सॉल्यूशन फॉर्म में आ जाता है और 2HCl ये गैस मिल जाता है. अगर इसको हम लोग पास ऑन कर दें किससे, कैल्शियम क्लोराइड से, तो ये क्या होता है, कैल्शियम क्लोराइड इज द ड्रायर. ड्रायर मतलब
जो शोषण करता है दैट इज वाटर ऑब्जॉर्ब करता है, तो कैल्शियम क्लोराइड से अगर इसको पास कर दें तो ये ड्राइंग एजेंट DRYING ड्राइंग एजेंट है कैल्शियम क्लोराइड। तो जब हम इसे HCl जो लिबरेट हो रही है इस रिएक्शन के द्वारा इसको हम कैल्शियम क्लोराइड पर पास करते हैं तो हमें ये गैस जो मिलती है वो ड्राई HCl। अब इस HCl गैस के जार में अगर हम लोग लिटमस पेपर, जैसे ही हम लोगों का ये गैस जार है और इस गैस जार में हम इस HCl गैस को लिए हैं, अब यहाँ पर एक लिटमस स्ट्रिप लाते हैं ब्लू लिटमस, क्योंकि एसिड की प्रॉपर्टी है कि टर्न्स ब्लू लिटमस इनटू रेड, तो ये ब्लू लिटमस लाते हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, ये ड्राई HCl गैस है तो ड्राई HCl गैस में जब इस ब्लू लिटमस को हम पोर करते हैं तो उसके कलर में कोई चेंज नहीं होता। वंस मोर दिस एक्टिविटी गोज लाइक, आई वुड लाइक टू डिस्क्राइब दिस एक्टिविटी, द हाइड्रोक्लोरिक गैस या हाइड्रोजन क्लोराइड गैस इज ऑब्टेन व्हेन साल्ट इज ट्रीटेड विथ कॉर्न सल्फ्यूरिक एसिड, सोडियम क्लोराइड एंड कॉर्न सल्फ्यूरिक एसिड, कंक मींस कंसेंट्रेटेड, तो द प्रोडक्ट इज सोडियम सल्फेट सॉल्यूशन एंड हाइड्रोक्लोरिक गैस। चूंकि कंक ये हमें कैल्शियम क्लोराइड फिर से क्यों लगाना पड़ा, तो सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो वाटर में है, सल्फ्यूरिक एसिड कंटेन्स वाटर, तो जब HCl का फॉर्मेशन हो रहा है तो ये वाटर को ऑब्जॉर्ब करके मॉइस्ट हो जाएगा, इसके मॉइस्चर को ऑब्जॉर्ब करने के लिए हमें कैल्शियम क्लोराइड ड्राइंग एजेंट को लेना पड़ा, और इस ड्राई HCl को गैस जार में इकट्ठा करके जब हम ब्लू लिटमस को लाते हैं। अभी सर रुक जाइए, हमको लग रहा है बोर्ड ओवर हो गया है, रुक गया है उतना ही पर ना हो गया, ना स्टॉप हो रहा है और ना कैबिनेट हैंग हो गया, कैबिनेट हो गया, कितना गया 23 मिनट हो गया, ठीक है रहने दीजिए, फिर इसको हम बता दीजिए, हमको लग रहा है कि नहीं, चलो मेमोरी के ऊपर भी डिपेंड करता है, मेमोरी था तो ठीक है, तो 23 मिनट का जाएगा, समझे ना, एक काम करो पूरा एप्लीकेशन बाहर निकल जाता, कैमरा वैमरा सब ऑफ करो, निकल जाता हाँ, आज रहा ये बूटिंग कर दो नहीं तो क्लीन करो, हम सोच रहे थे कि आज 35 मिनट